वेलकम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद होगी आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू हीर व्लॉग। फ्रेंड्स, ये कुछ चीज़ें हमारी ख़त्म हो गई थी तो हमने सोचा अभी ये सारी हम मंगवा लें। ये मिल्क वगैरह और जो है मैंने ये ऑल पर्स क्रीम अपने लिए मंगवाई, ये जो है फ्रूट्स के लिए। और ये अभी कुछ फ्रूट ख़त्म हो गया था वो भी, और यहाँ पर बिस्किट वगैरह। चलें ये सारी अभी रखते हैं। आज यहाँ पर मेरी बेटी ने चिकन डायनामेड बनाया है। ये हमारे लिए जो है इन्होंने तैयार किया है। ये सॉस वगैरह बनाई थी क्योंकि मैं थोड़ी बिज़ी थी तो मैं वीडियो शूट नहीं कर सकी। और ये चिकन वगैरह जो है उसने अलग तरीके से फ्राई की थी और इसकी सॉस वगैरह बनाकर ये चिकन डायना मेड बनाया है। अभी इसको हम ट्राई करेंगे कैसी बनी है कैसी नहीं। वो हमेशा कुछ ना कुछ देखती रहती है तो फ्रेंड्स ट्राई करती रहती है। तो ये तो ज़बरदस्त बात हो गई। अभी इसको हम ट्राई करेंगे कैसे बनी हुई है। आप देख सकते हैं, इसका लुक देखें, ज़बरदस्त लग रही है। सभी ट्राई करते हैं। ये देखें, अभी इसको मैं ट्राई करके मैं आपको बता रही हूँ। बहुत ही मज़े की और टेस्टी बनी हुई है फ्रेंड्स। चलें ये इसको मैं थोड़ा सा खाती हूँ और अपने हस्बैंड के लिए भी लेकर जाती हूँ। फ्रेंड्स, ये मेरी अगले दिन की वीडियो है क्योंकि वो तो रात को हमने डायना चिकन बनाई थी तो सुबह को तकरीबन ये फ्राइडे वाले के दिन की ये वीडियो है। तो 1 बज गया था, मैं नींद से उठी थी तो अचानक हमारी तैयारी हो गई, मेरे हस्बैंड की और मेरी बेटी की, क्योंकि मुझे बड़ी बेटी के पास जाना था। कोयटा काफ़ी दिन हो गए थे और जो है फजर की तबीयत भी थोड़ी ख़राब थी, उसको भी लेने जाना था हमें। तो यहाँ से हम निकले थे फ्रेंड्स, फिर हम आ गए थे सिबी में। यहाँ पर फ्रेंड्स खाना वगैरह बहुत ही मज़े का और अच्छा जो है बनता है। यहाँ का रोस्ट वगैरह हमेशा मैं आपको दिखाती रहती हूँ। ये जो भी आप देख रहे हैं ये यहाँ पर इनका रवाज है। ये ग्रेवी टाइप की ये सारे सालन वगैरह देते हैं। और हमने यहाँ पर रोस्ट वगैरह मंगवाया था क्योंकि मुझे तो नहीं खाना था, मेरे हस्बैंड को खाना था। मैं वहाँ से घर से फ्रेंड्स सुबह का नाश्ता करके मैं आ गई थी क्योंकि लेट से हम उठे थे। और फ्रेंड्स हम घर पहुँचते पहुँचते हमें तकरीबन रात हो गई थी। ये उसके अगले दिन की वीडियो थी फ्रेंड्स। फिर मैं अपने बच्चों को, दोनों को, बेटियों को लेकर मुझे मार्केट जाना था वहाँ से, क्योंकि मुझे शॉपिंग करनी थी, कुछ चीज़ें लेनी थी क्योंकि मैं अपनी बेटी को साथ अपने लेकर आ रही थी। तो मैंने सोचा उसको लास्ट कोयटा में अभी जब गर्मियाँ होगी तो फिर वो जाएगी तो उसको और उसकी छोटी बेटी के लिए मैं थोड़ी सी शॉपिंग वगैरह कर लूँ। फिर मेरे हस्बैंड भी साथ चले थे, मेरे देवर भी, हम भी यहाँ से अपने घर से थोड़ी दूर है मार्केट वगैरह हम चले गए थे। और यहाँ पर आप ये कितनी कलरफुल शॉल वगैरह आप देख रहे हैं। यहाँ से मुझे शॉल वगैरह लेनी थी अपनी सिस्टर के लिए और अपने लिए। फिर वहाँ फ्रेंड्स यहाँ पर शॉल वगैरह बहुत ही अच्छी मिलती हैं। पर फिर हम आ गए यहाँ पर सूट लेने थे मेरी बेटी को, तो हमने दोनों ने एक जैसे ये वाले सूट दोनों ले लिए हैं। तो ज़बरदस्त ये अरबी लोन है इसको बोलते हैं यहाँ पर। हम दोनों ने सूट यहाँ से ले लिए हैं। तो आगे भी चलते हैं, मैं आपको आगे भी दिखा दूँगी। यहाँ पर हम आ गए हैं, कुछ वेलवेट के भी सूट देखने थे। तो ये ब्लैक कलर के हैं और ये वाला दिखाएं भाई, ये 11,400 का ये सूट है। बहुत ही अच्छा लग रहा है वेलवेट का। और यहाँ पर भी लगे हुए हैं, प्लेन भी लगे हुए हैं। और ये यहाँ पर पठान ये बहुत ही शौक से पहनते हैं। तो मुझे तो ये प्लेन ब्लैक कलर का अच्छा लगा था तो मैंने एक सूट ये ले लिया है अपने लिए, क्योंकि मुझे प्लेन वेलवेट बहुत अच्छी लगती है। फ्रेंड्स, उसके बाद हम आ गए ये बच्चों वाले सेक्शन में, ये सफ़ा मार्केट पर। फ्रेंड्स, जो ये बच्चों वाले सेक्शन में बहुत ही ज़बरदस्त कपड़े पड़े हुए हैं। ये मैंने अपनी छोटी मुन्नी के लिए, फजर के लिए, ये मैंने यहाँ से सूट वगैरह ले लिए थे। और जो है बड़े बड़े बच्चों के भी यहाँ पर सूट थे बहुत ही अच्छे। और आज तो सीज़न में आपको पता है गर्मियाँ तो ख़त्म हो गई हैं फ्रेंड्स, तो सर्दियों के हिसाब से मैंने कुछ सूट उसको लेकर दिए। उसके बाद बच्चों को भूख लगी थी तो सफ़ा मार्केट के ऊपर ही फ्रेंड्स बहुत ही ज़बरदस्त बना हुआ है रेस्टोरेंट।
तो यहाँ पर बच्चों ने रोल्स, बिरयानी और बर्गर, ये चाट वगैरह मंगवा लिया था। मेरे हस्बैंड भी आ गए थे, पहले तो हमारे साथ थे, फिर कुछ काम से चले गए थे। फिर उसके बाद जो है मैंने तो खाना नहीं खाना था। मैंने ये क्रीम फ्रूट चाट वाली मुझे बहुत ही मज़े की लगती है। मैं जहाँ भी जाती हूँ, आपको फ्रेंड्स पता है कि मैं यही वहाँ पर खाती हूँ। मुझे हेवी ये खाना वगैरह अच्छा नहीं लग रहा था कुछ तबीयत की वजह से। फिर मेरे हस्बैंड ने और मैंने साथ में ये फ्रूट चाट खाई थी और क्रीम फ्रूट चाट खाई थी। फिर फ्रेंड्स ये नेक्स्ट डे का वीडियो है। तकरीबन हम 2 दिन वहाँ पर ठहरे थे कोयटिया में। फिर मेरी बेटी भी मेरे साथ थी और मैं भी, दूसरी बेटी भी, हस्बैंड भी। वहाँ से हम रवाना हो गए। यहाँ पर तकरीबन टाइम 2:30-3 बज रहे हैं। तो वहाँ से हम नाश्ता वगैरह सुबह किया, देर से हम निकले थे। नाश्ता वगैरह करके हम आराम से निकले। फिर मेरी जो है बेटी ने खाना नहीं खाया। फ्रेंड्स रास्ते में आए, फिर ये खाना वगैरह नहीं खाएं तो फिर मज़ा इनको आता नहीं है, क्योंकि यहाँ का खाना बहुत ही मज़े का बनता है। फ्रेंड्स मेरे बच्चों की फरमाइश थी, तो वो अपने अब्बू को बोल रहे थे कि एसबी में जो है खाना बहुत ही अच्छा बनता है, मज़े का बनता है। तो उन्होंने कढ़ाई वगैरह जो है, मटन की कढ़ाई यहाँ की बहुत ही मशहूर है। कोयटिया में भी जैसे वहाँ की मटन कढ़ाई बहुत ही अच्छी लगती है, तो यहाँ की भी कढ़ाई बहुत ही अच्छी लगती है। तो इन्होंने ऑर्डर वगैरह कढ़ाई का कर दिया था, तो इन्होंने खाना खाया। मुझे तो चाय पीनी थी, फिर मैंने बस एक बाइट से लिया था, मुझे ज़्यादा नहीं खाना था। मैंने ये सलाद वगैरह मैंने लिया था फ्रेंड्स। फिर मेरे हस्बैंड और बच्चे साथ में खाना वगैरह खा रहे थे। फ्रेंड्स मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट्स करना, सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।